everyone, welcome to our channel Knowledge of Friends. Subscribe to our channel and click the bell icon for the latest update. आज हम लोग रीजनिंग की क्लास करने वाले हैं जो कि एसआरटी है. एसआरटी दैट इज सिक्वेंशियल रिएक्शन टेस्ट है. एंड विद रेफरेंस टू दैट अगर हम रीजनिंग की क्लास की बात करते हैं तो रीजनिंग की जो क्लास है वो भी आपकी 153rd क्लास है. ऑलरेडी हमने 152th क्लासेस कर लिया है, जिसमें हमने जो सबसे पहले डिस्कस किया था वो हमने एनालॉजी डिस्कस किया है. उसके बाद हमने क्लासिफिकेशन किया है. उसके बाद हमने सीरीज़ कॉम्प्लीशन किया है, कोडिंग डिकोडिंग किया है, ब्लड रिलेशन किया है, पजल टेस्ट किया है. And then we had done your sequential output tracing, decision sense test, logical Venn diagram, and then we had done alphabet test with number, ranking and time sequence test, and then we had done mathematical operation. उसके बाद हमने किया है logical sequence of words, and उसके बाद हमने किया है arithmetic reasoning. फिर इंसर्टिंग द मिसिंग कैरेक्टर, एंड देन वी हैव डन डेटा सफिशिएंसी. उसके बाद हमने डिसीजन मेकिंग किया है. देन वी हैड डन लास्ट टॉपिक जो कि असर्शन एंड रीजंस किए हैं. और अब हम जो कर रहे हैं वो 19th टॉपिक है जो कि आपका सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट है. सो इन ऑल टोटल इफ आई एम काउंटिंग आउट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 and 15 16 17 18 and this is 19th topic. This is sequential reaction test here, जिसे हम SRT भी बोलते हैं, as I write it here only. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल, अगर आप हमारे चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हो या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इट्स अ ह्यूज रिक्वेस्ट कि आप हमारे चैनल को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो, सो दैट ज़्यादा से ज़्यादा लोग के पास वीडियो पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका यूटिलाइजेशन भी कर सके. In regard of sequential reaction test, if I'm talking about in this topic, what we'll discuss here is your sequential reaction, a situation reaction test, जो कि आपको situation जिस तरह की दी होगी उसके अकॉर्डिंग आपको रिएक्ट करना है, देन अकॉर्डिंगली आपको आंसर करना है. In this test, certain situation is described and the candidate is required to choose the most suitable reaction. पहली बात तो इसमें आपको एक सिचुएशन दी होंगी, उस सिचुएशन को देखते हुए आपको कुछ रिएक्शंस भी दिए होंगे कि आप क्या करोगे. तो जो भी सुटेबल रिएक्शंस होगा आपको वो चूज़ करना है टू द गिवन सिचुएशन फ्रॉम द अमंग्स द अल्टरनेटिव्स प्रोवाइडेड. That has judged the reasoning power of the candidate and that his ability to act correctly and promptly to a situation that may arise in the emergency. तो emergency में कोई सिचुएशन आ जाती है कंपनी में या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन में, तो आप किस तरह से रिएक्ट करोगे और कितना करेक्ट हो, कितना प्रॉम्प्ट हो, तो वो चीज़ देखने के लिए आपकी और एज वेल एज रीजनिंग की एबिलिटी को देखने के लिए सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट के क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं. So the first question for the session that what we have to discuss here, the question is, while traveling in your car, certain person stop you on the way asking you to take an injured child to the hospital, you would. तो बेसिकली जब आप ट्रैवल कर रहे हो अपने कार से तो आपको कोई पर्सन्स हैं तो उन्होंने आपको रोका है इसलिए कि वो चाइल्ड इंजर्ड है, उसको आप हॉस्पिटल ले जा सको. तो आप क्या करोगे? ऑप्शन है, पहला है इमीडिएटली टेक टू द चाइल्ड टू द हॉस्पिटल, फ़ौरन ही आप हॉस्पिटल उसको लेके जाओगे. सेकेंड इज आस्क देम टू लीव योर वे एंड देन ड्राइव अवे. बेसिकली आप उनसे कहोगे कि आप मेरे आगे से हट जाइए और फिर आप अपना ड्राइव करने लगोगे. आस्क देम टू फर्स्ट कॉल द पुलिस, और या फिर आप उनसे कहोगे कि सबसे पहले पुलिस को कॉल करें. तो अभी तक की जो कि चाइल्ड इंजर्ड है तो उसमें आप क्या रिएक्शन लोगे? कुछ लोग लेंगे आस्क देम टू लीव. आप कुछ लोग जो ज़्यादा एंग्री होते हैं तो वो लोग यही बोलेंगे कि भाई मेरे रास्ते से हट जाओ, मैं ड्राइव करना चाहता हूँ. तो उससे उनकी जो पर्सनालिटी है वो दिखेगी. आस्क देम टू फर्स्ट कॉल द पुलिस, तो उनके लिए एक चाइल्ड लाइफ से बेटर पहले उनके लिए प्रेफरेंस पुलिस को कॉल करना होता है. तो वो कुछ लोग इसको चूज़ करेंगे. बट व्हाट यू हैव टू चूज़ फॉर दिस टू रिएक्ट इन अ गुड मैनर, इन अ प्रॉम्प्ट मैनर, इन अ करेक्टली मैनर इज इमीडिएट टेक द चाइल्ड टू द पुलिस. हाँ, फिर हॉस्पिटल सॉरी इमीडिएट टेक द चाइल्ड टू द हॉस्पिटल एंड वहाँ पे आप इलाज करा रहे हो, तब आप पुलिस को सेकेंड प्रोसीजर में उनको कॉल कर सकते हो. एंड देन आफ्टर दैट द फॉलोइंग प्रोसेस कैन बी गोन ऑन. बट first what you have to react, if you are a genuine person, immediately take to the child to the hospital here. Okay, moving ahead with another one. With regard of this, if I'm talking about, so clearly the situation described above the demand that the person should be immediately render the help asked for and or the take the child to the hospital. So that will be the right answer here for the question. Moving ahead with another question, and that is your question number second question of the session. While playing cricket in a school, suddenly when you hit the ball, it strikes your classmate on the forehead and the blood starts
oozings out, you would first is you run away from the field, आप वहाँ से भाग जाओगे। आप क्रिकेट खेल रहे हो, किसी के फोरहेड में लग गई आपके क्लासमेट्स के, तो आप वहाँ से भाग जाओगे। या फिर टेक द बॉय टू द फर्स्ट एड रूम, आप उसको फर्स्ट एड रूम ले जाओगे, या ब्लेम करोगे किसी और पे इस एक्सीडेंट के लिए। तो कुछ लोग होंगे वहाँ से भाग जाएंगे, कुछ लोग होंगे ब्लेम करेंगे, कुछ लोग होंगे फर्स्ट एड ले जाएंगे। तो यू द आंसर वुड बी द राइट हियर इज टू टेक द बॉय टू द फर्स्ट एड रूम हियर, दैट इज ऑप्शन बी विल बी द राइट आंसर, बिकॉज क्लियरली इन दिस situations the urgent need is to provide the first aid to that boy so that the bleeding may stop, and that's the reason why B option is the right answer, and that is the good representing the good human being and a genuine human being. So moving ahead with another question here. The third question of the session we have: you are visiting a place for the first time and are traveling in a bus. Suddenly you realize that the driver is taking the bus to the lonely place with no right intention. So what you will do? So पहले कि आप एक विजिट कर रहे हो एक ऐसी जगह पे जहाँ पे आप फर्स्ट टाइम जा रहे हो और आप बस से ट्रैवल कर रहे हो, आपने सडनली ये चीज़ रियलाइज़ की कि जो ड्राइवर है वो आपको बस एक सुनसान जगह पे लेके जा रहा है और उनकी आपको इंटेंशंस भी अच्छी नहीं लग रही है। सो व्हाट यू विल डू? ऑप्शन ए इज सिट एंड वेट टू फेस द रिपरकशन, आप बैठे हो और देख रहे हो कि चलो जो होगा देखा जाएगा, लेट्स फेस दैट। या जंप आउट ऑफ द रनिंग बस, चलती हुई बस से आप कूद जाओगे। या फिर थर्ड है with the help of some other passenger try to baffle the driver and take over the bus। तो या फिर आप कुछ जो आपके और पैसेंजर्स हैं उनको उनकी हेल्प लेके आप उसको ड्राइवर को बैफल करते हो और आप फिर उसके बाद आप बस को टेक ओवर कर लोगे। तो व्हाट यू विल डू इन दिस विद द हेल्प ऑफ दिस? Here, when a wrong doing is expected, so immediately act to prevent it. It is needed. तो जब आप देख रहे हो किसी को गलत करते हुए तो आप वहाँ पे act करो कि आप उसको prevent कर सको। So for that sake, you have an option. C will be the right answer for this question, and the A and the B will be not suitable for a good, genuine manner. Moving ahead with another question, and that is your question number 4, the question of the session here. And the question we have is: you have got to enjoy a Diwali Mela organized by a club. Suddenly, you're come across a lot of child crying desperately. What you will do it? The option is contact with the club authorities and make an announcement for the parents, and neglect and walk away, and the C is ask the child to find his parents here। तो आप खुद बच्चे से कहोगे कि जाओ भाई अपने पेरेंट्स को फाइंड आउट करो, या फिर आप उस मन की बातों को ही निगलेक्ट कर दोगे और वहाँ से चले जाओगे, या फिर आप क्लब अथॉरिटीज़ को कॉल करोगे एंड कॉन्टैक्ट करोगे, उसके बाद उनके अनाउंसमेंट, उनके पेरेंट्स के अनाउंसमेंट्स को आप करोगे फॉर दैट कि वो बच्चों को उनके पेरेंट्स मिल जाए। And for that sake we have an option A will be the right answer for this question. Otherwise अगर आप B और C करते हो तो you are not doing a right answer here. ओके आप बी और सी करोगे तो ऐसा नहीं है कि वो गलत होगा, बट आप वो आपकी पर्सनालिटी को दिखाएगा कि आप किस टाइप की पर्सनालिटी हो। ओके सो इस पे टोटली डिपेंड करता है कि आपको वो ऑर्गेनाइजेशन लेता है कि नहीं लेता है, बिकॉज पर्सनालिटी मैटर्स मोर कि आप किस तरह से रिएक्ट करते हो। Fifth question is: you have made some silly mistakes which have been pointed out to you. You will, जब आपने कुछ silly mistakes की हैं और आपको point किया जा रहा है for that, तो ये रेलवे के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया and that is also an important one. The option is option feel thankful, आप thankful feel करोगे, feel miserable and get angry। तो thankful feel करोगे भाई आपने गलती की है and you are mistaken, आपको mistake के लिए बोला गया है, तो obvious सी बात है आप क्या करोगे? What you will do here? You will feel miserable, you are feeling thankful, and for that sake अगर मैं इसकी बात करती हूँ contact with club के लिए, okay, this for this the immediate need to find out the child's parents, and for this and the best way to announce the child's name and the appearance so that the particular parents might become and which child is so with this respect and with regard of this, if I'm talking about, so what you will do here is that you have to feel miserable, you're feeling thankful, and what you are getting angry। तो अकॉर्डिंग टू दिस अब अगर हम बात करते हैं विद रिगार्ड ऑफ दैट, तो ऑब्वियस सी बात है कि अगर आपको कोई चीज़ के लिए बोला जा रहा है एंड आपकी गलती है, आपकी सिली मिस्टेक्स है, अगर आपको बोला जा रहा है तो यू हैव टू बी फील थैंकफुल कि उन्होंने वो आपकी गलती बताई है, सो दैट यू कैन इम्प्रूव दैट। सो यू विल, द ऑप्शन ए विल बी द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, एंड दैट इज फील थैंकफुल हियर। Moving ahead with another question, and that is your question number 6 question of the session here, and the question we have is:
You are moving across the road on a scooter when you observe that two boys on a bike snatch a lady's gold chain and ride away. What you will do? And the options is console the woman. आप console करते हो woman को. choose chase the boys to catch hold of them, and आप chase करते हो boys को कि आप hold catch कर सको, like chase the boys to catch hold of them. And the C option is inform the police about the matter. So with regard of this, in this where you are going through it, you have to chase the boys to catch hold of them, and that is option B will be the right answer for this question here. Moving ahead with another question, and that is your question number 7th question of the session here. The 7th question of the session we have is, on reaching the railway station, you find that the train you want to catch is just to start and there is hardly any time for purchasing the ticket. The best thing you is to, आपको जब आप रेलवे स्टेशन पहुंचे, आपको लगा है कि लाइक आपको पता है कि ट्रेन अब बस जस्ट छूट रही है, आपके पास टाइम ही नहीं है टिकट खरीदने का, तो आप उस टाइम पे क्या करोगे? ओके, सो द ऑप्शन इज rush to the train rather than miss it and inform the TTI at the next stoppage about your inability to purchase the ticket. B option है rush the train and perform your journey quietly, and C is first purchase the ticket and then catch the train if it is there. तो बेसिकली क्या है कि आप क्या करोगे, आप दौड़ोगे, आप उसके बाद ट्रेन को पकड़ लोगे कि वो छूटे ना, और उसके बाद आप अपने टीटी को नेक्स्ट स्टॉपेज पे बताओगे अपने इंसिडेंट के बारे में कि आप क्यों नहीं ले पाए टिकट, एंड देन आफ्टर दैट यू पेड एंड स्टार्ट द जर्नी. और या फिर या तो यू रश द ट्रेन, परफॉर्म योर जर्नी, आप रश कर रहे हो ट्रेन पे, ट्रेन के पास चले गए और आराम से अपनी क्वाइटली जर्नी को कंप्लीट कर रहे हो, किसी को विदाउट इन्फॉर्मेशन कि आपने वो ऐसा बिना टिकट के ट्रैवल कर रहे हो. एंड द सी इज़ फर्स्ट परचेज द टिकट, आप पहले परचेज कर रहे हो, अगर वहाँ पे ट्रेन है तो फिर आप उस पर कैच करोगे, अदरवाइज ऑफ कोर्स नॉट. सो हियर फॉर दीज थ्री केसेस ऑप्शन ए विल बी द राइट आंसर फॉर दिस, एंड दैट इज योर rush the train rather than miss it and inform the TTI at the next stoppage about your inability or to purchase the ticket here. So the option A will be the right answer for this question here. Moving ahead with another question, and that is your question number 8th question of the session, that is you are returning home from school on the way and find a sealed envelope in a street fully addressed with unused stamped on it. You would, so basically आप जब घर आ रहे हो तो आपने देखा स्कूल से आने के टाइम आपने देखा कि आपने एक सील्ड एनवेलप देखा है स्ट्रीट पे जो कि फुली एड्रेस्ड विद अनयूज्ड स्टैम्प लगे हुए हैं. व्हाट यू विल डू? ऑप्शन ए लीव इट देयर एज इट वॉज एंड वॉक अवे, जैसा था वहाँ पे वो आपको वैसे ही छोड़ के आप बट आगे चले गए. सेकेंड इज योर पोस्ट इट एट द नियरेस्ट लेटर बॉक्स, आप उसको पोस्ट कर दोगे नियरेस्ट लेटर बॉक्स पे. या सी ऑप्शन है रिमूव द स्टैम्प्स एंड डिस्ट्रॉय द एनवेलप, और आप उसके स्टैम्प्स को हटा दोगे और डिस्ट्रॉय कर दोगे एनवेलप को. तो विद दिस थ्री ऑप्शंस वी विल गो विद ऑप्शन बी, दैट इज post it at the nearest letterbox. Moving ahead with another question, and that is your question number 9th question of the session here. And the question we have is, if in the examination hall you find that the question paper is too tough as to be answered satisfactorily by you, the best thing to do for you is to be. तो बेसिकली आपने एग्जामिनेशन हॉल में गए, आपने क्वेश्चन पेपर देखा, आपको पता ही बहुत टफ है कि आप उसको सेटिस्फैक्टरीली आंसर दे सको. ओके, सो व्हाट यू विल डू इट? ऑप्शन ए इज tell the examiner that the question are out of the course. B is try to know something from your neighbors, and C is try to solve the question as much as you know with a cool head. तो बेसिकली आप क्या करोगे? आप एग्जामिनर को बोलोगे कि भाई क्वेश्चन पेपर आउट ऑफ सिलेबस आ गया, आउट ऑफ कोर्स आ गया. या दूसरी चीज़ आप ये करोगे कि आप अपने नेबर्स, अपने पड़ोसियों से पूछोगे, अपने फ्रेंड से पूछोगे. सी ऑप्शन है कि आप उसको खुद से सॉल्व करोगे जितना आप कर सकते हो, वो भी कूल दिमाग के साथ. तो क्या करोगे? फॉर दैट सेक यू विल गो विद ऑप्शन सी कि ट्राई टू सॉल्व द क्वेश्चंस एज मच एज यू नो with a cool head here. Okay, so this will be the right answer for this question. Moving ahead with another question, and that is your question number 10th question of the session here. So here we'll go with 10th question of the session, that is you are walking down the street and suddenly you see 200 rupee note on the pavement. What action will you take it? So basically आप suddenly अपने street में नीचे जा रहे हो, आपने देखा 200 का रुपीज़ का नोट पड़ा हुआ है, तो आप क्या करोगे?
इस क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो ये रेलवे में पूछा भी गया है। ऑप्शन वी हैव इज लीव इट वेयर इट इज़, आप लीव कर दोगे वहीं पे जहाँ पे था। सेकेंड इज पॉकेट इट योरसेल्फ, आपने पॉकेट में रख लोगे। सी ऑप्शन है डिपॉजिट इट इन द नियरेस्ट पुलिस स्टेशन, आप डिपॉजिट कर दोगे नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में। एंड द डी इज गिव द मनी टू द बेगर, आप वो मनी बेगर को दे दोगे। तो इनमें से जो करेक्ट वे है दैट इज डिपॉजिटेड इन द नियरेस्ट पुलिस स्टेशन, दैट इज ऑप्शन सी विल बी द राइट आंसर फॉर दिस। बट ऐसा ज़्यादातर लोग करते नहीं हैं, ओके, मोस्टली रेयर केसेस ही होते हैं जो ये करते हैं। बट आपको ऑप्शन सी ही टिक करना पड़ेगा इफ़ यू आर गोइंग टू बी राइट एंड इफ यू हैव टू अचीव फुल मार्क्स इन दिस related to the situation reaction test, that will be the C, that is deposited in the nearest police station here. Moving ahead with another question, and that is your question number 11th question of the session here. The question is, your bathroom tap is leaking and is a constant source of irritating noise, or what you will do. So आपका bathroom tap leak कर रहा है और आपका constant source of irritating noise आ रहा है. So what you will do? Option is put the bucket underneath, आपने bucket को उसके नीचे रख दिया. सेकेंड इज स्लीप विथ पिलो अपॉन योर ears, आपने अपने कानों में पिलो रख के सो गए. सी इज ट्राई टू पुट अप एंड कुक अप द माउथ ऑफ द टैप, तो आप आप उठे और आपने उसके माउथ को चुप करने का सोचा. या फिर कॉल द प्लम्बर टू रिपेयर द टैप, या फिर आपने प्लम्बर को कॉल किया और आपने उसको रिपेयर किया, टैप को रिपेयर करवाने के लिए बोला. तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपका कोई चीज़ लीक कर रहा है यू नो वेरी वेल कि वो ऐसे नहीं सही होगा, तो यू विल जस्ट कॉल द प्लम्बर टू रिपेयर द टैप, एंड दैट इज ऑप्शन डी विल बी द राइट आंसर फॉर द क्वेश्चन. Moving ahead with a 12th question of the session, that is, you find a lady purse dropped on a road, and on picking it up find the 1,000 rupees inside, what you will do. So basically आपने एक लेडी पर्स देखा कि जो कि रोड पे पड़ा हुआ है, ओके. सो विद 12th क्वेश्चन ऑफ द सेशन वी हैव इज यू फाइंड अ लेडी पर्स. आई टोल्ड यू कि अगर आपने लेडी पर्स देखा है और उसमें फिर आपने जब आपने उसको उठाया तो आपने उसमें देखा कि 1,000 रुपीज़ का उसके अंदर वो आपका नोट पड़ा हुआ है, तो उस केस में आप क्या करोगे. तो आपको ये बताना है बेसिकली. एंड उसके केस की अगर हम बात करते हैं तो ऑप्शंस इफ़ आई एम गोइंग थ्रू विद, तो ऑप्शंस इज ऑप्शन ए इज स्टैंड देयर एंड वेट फॉर द आंसर. बेसिकली आप आप यहाँ पे खड़े रहोगे और आप अपना ओनर का इंतज़ार करोगे. बी इज़ योर टेक द पर्स अवे, आप खुद पर्स को लेके कहीं चले जाओगे. एंड द थर्ड विल बी द डिपॉजिट इट इन द नियरेस्ट पुलिस स्टेशन, और आप उसको पुलिस स्टेशन पे डिपॉजिट कर दोगे. So yes, you will do stand there and await for the owners. That is option A will be the right answer for this sake and for this criteria, for this reason situation. You will do the same here. Okay, and the option question 13 will be having is, while sitting in a park, you observe that a smart young man come to the place on a scooter, leaves it there and goes away with some else on the motorbike, you would. तो बेसिकली आपने देखा आप पार्क में बैठे हुए हो, अपने एक स्मार्ट सा यंग सा मैन देखा जो कि आया, उसने पार्क किया स्कूटर को, उसके बाद वो किसी और की मोटर बाइक पे चला गया. what you will do that option is chase the person, आप chase करोगे person को. B is inform the police at the nearby booth, आप nearby booth के पुलिस स्टेशन में पुलिस को inform करोगे. C is call back the person. तो basically what you will do is you are doing a B option, and that is inform the police of the nearby booth here. Moving ahead with another question, and that is your question number or I'm talking about is question number 14 that we have to discuss here. The 14th question of the session is, you are placing football in a park where you kick the ball, it strikes on the breaks the window pane of nearby house, what you will do. जब आप आप फुटबॉल खेल रहे हो पार्क में और आपने ऐसा किया कि वो बॉल एक ग्लास विंडो में जाके गया और प्लेन पे लगा है और वो ब्रेक हो गया,
तो आप उस सिचुएशन में क्या करोगे? ऑप्शन यू हैव, से दैट इट वाज नॉट योर फॉल्ट, नो फॉल्ट ऑफ योर्स, आप उनको बोलोगे कि मेरा इसमें कोई भी कसूर नहीं था. बी इज stealthily gets your ball back, आप फौरन उससे बॉल अपना ले लोगे. एंड द थर्ड इज apologize to have owner, to the home owner and contribute to replace the glass. एंड आप बोलोगे उनसे, अपोलोजाइज करोगे अपनी गलती के लिए कि आपके से ये हुआ. एंड उसके बाद आप घर के ओनर से, एंड आफ्टर दैट यू विल से कि ओके आई विल कंट्रीब्यूट टू रिप्लेस द ग्लास देयर. So for that sake, what option C will be the right answer for this question here. What you will do is, moving ahead with 15th question of this session, and that what we have to discuss here. You are in a bus. The bus reaches your stop, but still you have not purchased the ticket because of heavy rush. What will you do? This question has been asked in the railway examination as well. So what, आप आप बस में हो और आपका जो बस है वो स्टॉप पे पहुंचने वाला है, एंड स्टिल आपने अभी तक की परचेस नहीं किया है टिकट. क्यों? क्योंकि वहाँ पे हैवी रश है. तो आप उस टाइम पे क्या करोगे? व्हाट यू विल डू? ऑप्शन ए इज कॉल द कंडक्टर, गिव हिम द मनी एंड गेट द टिकट. आप कॉल करोगे कंडक्टर को, मनी दोगे उनको, टिकट लोगे. सी इज जंप आउट क्विकली टू अवॉइड एम्बेरसमेंट, आप वहीं से कूद जाओगे क्योंकि आपको एम्बेरसमेंट फील नहीं करना है. सी इज गिव द मनी टू द ड्राइवर, आप ड्राइवर को मनी दे दोगे. नहीं, ऐसा नहीं है. यू विल, द ऑप्शन ए विल बी द राइट आंसर. कॉल द कंडक्टर, गिव हिम द मनी एंड गेट द टिकट. That will be the accurate and easy and appropriate manner what you have to do in these situations. Moving ahead with 16th question of the session, and the question we have is, while you board the train at the station, you find a suitcase beneath your seat. What you will do? आप जब आप बोर्ड कर रहे हो ट्रेन में, तो आपने स्टेशन पे देखा कि आपके सीट के नीचे या सीट के नीचे आपने सूटकेस देखा है. व्हाट यू विल डू इज, ऑप्शन ए इज ओपन अप द सूटकेस टू लुक थ्रू इट कंटेंट, आप उसको देख के खोल के देख रहे हो. सेकेंड इज रिपोर्ट द मैटर टू द पुलिस, आप ये मैटर जो है वो पुलिस को बता रहे हो. थर्ड इज फाइंडिंग नो वंस टू क्लेम इट, टेक इट एंड इन टू योर ओन पोसेशंस, आपको पता है कि यहाँ पे कोई इसको क्लेम नहीं कर रहा है, तो यू विल जस्ट टेक इट एंड बनाई योर सेल्फ ओनली. तो ऐसा नहीं है. यू विल हैव टू डू ऑप्शन बी, एंड दैट इज रिपोर्ट द मैटर टू द पुलिस. Moving ahead with 17th question of the session here. The question is, while firing crackers, a child gets severe burn on a hand. What you will do? तो जब आप कोई चाइल्ड है, आप फायर कर रहे हो क्रैकर्स को, चाइल्ड को बहुत ज़्यादा सिवियर बर्न हुआ है हाथ पे, तो आप क्या करोगे इस टाइम पे? वॉश द हैंड विद डेटॉल, डेटॉल से हाथ धो दोगे. सेंड समवन टू कॉल द डॉक्टर, आप किसी को भेजोगे कि वो डॉक्टर को कॉल कर बुला के लेके आए. सी इज dip the child hand in a cold water till there is no more burning sensation, आप तब तक उसका हाथ ठंडे पानी में डालोगे जब तक उसको कोई भी जलन जैसी sensations नहीं आ रहे हैं तब तक. तो the option C, the for this situation what you have to do is option C will be the right answer. That is, dip the child's hand in the cold water until that there is no more burning sensation. That is 17th question, and that will be the right answer for this situation. Moving ahead with another question, and that is your question number 18th question of the session here. So this is the 18th question here, that is, you find that the person whom you call your friend has been cheating you. So what could you do? This has been asked in the important question because this has been asked in the MBA question paper. So now the options we have is break relations with him, give him a tit for tat, and make him realize his mistake. तो बेसिकली अगर आपको पता चले दैट व्हेन यू कॉल योर फ्रेंड, तो आपको पता चले कि वो आपको चीट कर रहा है, तो आप क्या करोगे? क्या आप उसको उससे रिश्ता तोड़ दोगे, फ्रेंडशिप का रिश्ता तोड़ दोगे, या फिर उसको जैसा उसने किया है वैसे ही सेम आप उसके साथ करके दिखाओगे, या फिर आप उसको ये चीज़ का रियलाइज़ करोगे कि उसने क्या गलती की है? तो ऑब्वियस सी बात है, इन ऑल ऑफ दिस द सिचुएशन, अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन यू विल गो विथ ऑप्शन सी, दैट इज मेक हिम रियलाइज हिज मिस्टेक. क्योंकि जब तक उसको मिस्टेक रियलाइज़ नहीं होगी, ऑब्वियस सी बात है, इट डज़ नॉट मीन एनीथिंग. आप उसका फ्रेंडशिप रिलेशन है तो उसको रियलाइज़ कराना पड़ेगा. 19th question of the session we have,
while attending yours a friend's party, जब आप अपने friend की party attend कर रहे हो, you see your friend's muffler catching him fire from the candle on the table behind him. उसके muffler जो है वो आपका fire ले रहा है because उसके बगल ही में है. So what you will do at that time, the options you have is ask your friend to see behind him. आप अपने दोस्त से कहोगे कि बगल में देखो. रश टू कॉल फ्रेंड्स मदर, आप उनकी मम्मा को बुलाने के लिए जाओगे. या तो थर्ड ऑप्शन है रश एंड टेकिंग आउट द मफलर फ्रॉम हिज नेक एंड ड्रॉप इट एंड पोर और वाटर ऑन इट. तो बेसिकली क्या करोगे आप जाओगे, उसका मफलर हटाओगे और उसके नेक से है, उसके बाद उसको फिर वाटर में डाल दोगे. तो ऑब्वियस सी बात है आप ऑप्शन सी करोगे एंड दैट इज विल बी द ऑप्शन सी विल बी द राइट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन हियर. Moving ahead with 20th question of the session, and that is also an important one. Your friend has not invited you to his marriage party. You will, what you will do? So आपके दोस्त ने आपको मैरिज पार्टी में इनवाइट नहीं किया है. तो ये क्वेश्चन रेलवे के एग्जामिनेशन में पूछा गया. दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. दैट इज टू चेक what behavior you have and what personality you have and how you react on a situation. So these the reason that what they had asked you in a big competition paper as well. They had asked you this type of a question to know your personality as well. The option is send him your best wishes. आप उनको अपनी wishes best wishes भेजोगे. Attend the ceremony, आपको बुलाया नहीं है फिर भी आप attend कर लोगे ceremony को. Hold it against him, और वो चीज़ आप उनके लिए उनके अगेंस्ट लेके चलोगे कि हाँ उसने मुझे नहीं बुलाया नहीं बुलाया इस टाइप के करके. एंड इग्नोर द होल अफेयर, तो पूरा ही आप इग्नोर ही कर दोगे. तो वॉट यू विल डू, सेंड हिम योर बेस्ट विशेस. आप उनको उनके पास अपनी बेस्ट विशेस भेज सकती हो. आपको उन्होंने नहीं बुलाया, नॉट अ प्रॉब्लम, बट अपने विशेस जो आपके विशेस हैं उनके लिए जो बेस्ट विशेस हैं वो आप वो दे सकते हो. The next one is your 21th question of the session, and the question we have is while traveling in a train, जब आप travel कर रहे हो train में, you observe some college students pulling the alarm chain simply to get down at their desired point. What you will do, आप जब travel कर रहे हो आपने देखा कुछ college students हैं जो कि alarm clock को alarm chain को pull कर रहे हैं, फिर इसलिए क्योंकि उनको अपने desired point पे उतरना है. फॉर दैट सेक व्हाट विल डू, कीप क्वाइट एंड डू नथिंग. आप वहाँ पे चुप बैठ जाओगे, कुछ भी नहीं करोगे. या फिर विद द हेल्प ऑफ सम पैसेंजर्स चेक देम फ्रॉम डूइंग सो, आप कुछ पैसेंजर्स की हेल्प के साथ आप उनको ये करने से मना करोगे, देखोगे. एंड द सी इज इन्फॉर्म द गार्ड ऑफ द ट्रेन एज सुन एज इट्स स्टॉप. जैसे ही स्टॉप करेगा तो आप इन्फॉर्म करोगे गार्ड को. तो ऑब्वियसली इन दैट सिचुएशन विद द हेल्प ऑफ सम पैसेंजर्स चेक देम फ्रॉम डूइंग सो. दैट इज ऑप्शन बी विल बी द राइट आंसर. एट दैट पॉइंट you are acting it. Okay, so now moving ahead with another question, and that is your question number 22th question of the session that we have to discuss here. 22th question of the session is that you are driving your car on a road when you hit against a fruit vendor's cart. What you will do, आप ड्राइव कर रहे हो कार को रोड पे और आपने अगर हिट कर दिया फ्रूट वेंडर्स को, तो एट दैट टाइम व्हाट यू विल डू, पे द फ्रूट वेंडर फॉर द डैमेज डन टू हिम. जो भी उनको डैमेज हुआ है फ्रूट वेंडर को आप उनका पे कर दोगे. या फिर इंसिस्ट दैट इट वाज नॉट योर फॉल्ट, और आप या तो फिर उनको ये इंसिस्ट कराओगे कि अब ये उनका फॉल्ट नहीं, आपका फॉल्ट नहीं है. escape from the site by driving away, और आप या तो वहाँ से भाग जाओगे. तो ऑब्वियसली बात है what the suitable what you have to do is pay the fruit vendors for the damage done to him. that is option A will be the right answer, but ऐसे ज़्यादातर लोग करते नहीं हैं. 23rd question of the session, that is you are a guest at a dinner. आप guest हो dinner पे and the host asks you to take one more chapati after your stomach is full. what you will do, आप एक गेस्ट हैं, आप एक डिनर पार्टी पे एंड ऑब्वियसली बात आपके जो होस्ट हैं उन्होंने आपको बोला एक और चपाती ले. एट लास्ट आपके जो स्टमक है, आपका जो पेट है वो भर गया है, तो आप क्या करोगे. दिस क्वेश्चन हैज़ बीन आस्क्ड इन द MBA क्वेश्चन पेपर एज वेल. द ऑप्शन इज मेक अ ब्लंट रिफ्यूज़, आप बिल्कुल ही एकदम से मना कर दोगे नहीं मुझे नहीं खाना. या फिर बी ऑप्शन, पोलाइटली से दैट द फूड वॉज टू गुड एंड यू हैव ऑलरेडी ईटन मच. या तो आप उनको प्रेस करोगे, पोलाइटली बोलोगे कि खाना बहुत अच्छा था और मैंने ऑलरेडी बहुत ज़्यादा खा लिया है. एंड द सी इज मेक अ बैड फेस एट हिम, और जैसे ही वो देख रहे हैं तो आप उनके पास गंदा सा मुंह बना के बोल रहे हो. ऑब्वियसली बात है दैट ऑप्शन बी विल यू चूज, एंड द ऑप्शन बी विल बी द राइट आंसर फॉर दिस. दैट पोलाइटली से दैट द फूड वॉज टू गुड एंड यू हैव ऑलरेडी ईटन द मच.
This has been asked in the MBA question paper, and that is also an important one. Moving ahead with 24th question of the session, that is, you are passing by a river and you know swimming. आप पास कर रहे हो रिवर के पास से और आपको स्विमिंग आती है. Suddenly you hear the sound of drawing a child. आपने अचानक से आपने आवाज़ सुनी कि देखा कि एक्चुअली में कोई बच्चा डूब रहा है. So what you will do? फर्स्ट ऑप्शन है कंसोल द चाइल्ड्स पेरेंट्स. आप उनके पेरेंट्स जो चाइल्ड है उनके पेरेंट्स को आप कंसोल करोगे. या बी ऑप्शन है लुक फॉर प्रोफेशनल डाइवर्स. आप प्रोफेशनल डाइवर्स के लिए ढूंढोगे कि भाई प्रोफेशनल डाइवर्स मिल जाए तो वो बच्चे को बचा ले. एंड द सी इज डाइव इनटू द रिवर टू सेव हिम. और या फिर आप खुद डाइव करोगे और उस बच्चे को बचाने की कोशिश करोगे. सो so basically in this you will go with option C, and that will be the right answer, that is dive into the river to save him. Moving ahead with a 25th question of the session, and the question we have is you are playing in your friend's house. आप अपने friend के घर में खेल रहे हो. When he gets stuck with a naked electric wire, अगर वो naked मतलब खुला हुआ electric wire है उस पर stuck कर गया तो what you will do that? ऑप्शन ए है पुट ऑफ द वायर विद अ वुडन स्टिक. आप वुडन स्टिक लकड़ी के टुकड़े से या लकड़ी की स्टिक से आप उसको ऑफ करोगे या फिर या पुल करोगे, उसको हटाओगे. एंड बी ऑप्शन है सेंड फॉर द डॉक्टर. उसको डॉक्टर के पास भेजोगे. या सी है होल्ड द वायर एंड पुल इट अवे. या फिर आप खुद ही उसको तार को पकड़ के उसको हटाने की कोशिश करोगे. और वैसे बात है खुद ही अगर करोगे तो खुद भी स्टक हो जाओगे इसी में. तो दैट ऑप्शन विल बी द पुल ऑफ द वायर विद अ वुडन स्टिक. आप उसको हटाओगे तो ज़रूर तार को, बट यू हैव टू यूज़ वुडन स्टिक हियर. ओके, बिकॉज वुडन जो है वो बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होता है, इस वजह से आपको कुछ नहीं होगा एंड वो पुल भी हो जाएगा वायर. ओके, moving ahead with next question, and that is your question number 26th question of the session here. 26th क्वेश्चन इज यू आर इंटरव्यूड फॉर अ न्यू जॉब. आप इंटरव्यू दे रहे हो एक न्यू जॉब के लिए. विच ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन इज मोस्ट इंपॉर्टेंट टू यू. आपके लिए इनमें से कौन से क्वेश्चन जो होंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे. दैट इज ये हाथ का रेलवे के क्वेश्चन पेपर में पूछा गया. दैट इज ऑल्सो एन इम्पॉर्टेंट वन हियर. ऑप्शन है अपॉर्चुनिटीज़ फॉर प्रमोशन. प्रमोशन की क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं. बी है रिन्यूमरेशन. यू विल बी पेड. आपको जो रिन्यूमरेशन दिया जाएगा आप उस पर. And C is all the options are equally important. D है scope to develop your ideas and use them to improve the working of your organization. तो उस हिसाब से of course जब हम काम कर रहे होते हैं तो हमें opportunities promotions के भी होते हैं. and even though remunerations जो हमें पेड किए जाते हैं उसको भी important रखते हैं. और जो हमारा scope है जो हमारा स्पेसिफिक आइडिया implement कर सके और अपने काम को अपने organization को improve कर सकते हैं, तो तीनों ही है. For that sake, all the options are equally important. That is option C will be the right answer for this question here. Moving ahead with another question, and that is the question number 27th question of the session. That is, you are alone in the house. आप घर में अकेले हैं and there is a quite danger of thieves around. और आपकी आसपास dangers of thieves ज़्यादा हैं and danger है आपके आसपास. Just then you hear a knock at the door. और आपको एक suddenly knock सुनाई देता है. What you will do? तो ऑप्शन ए है first peep out from the window to confirm whether you know the person. बी है पहले तो आप देखोगे खिड़की से कि क्या आप उस बंदे या इंसान को जानते हो कि नहीं, कि दैट इज़ एट द डोर. एंड बी इज़ ओपन द डोर टू सी हु इज़ देयर. या फिर डायरेक्टली आप दरवाज़ा खोल लोगे कि देखने के लिए कि कौन है भाई. या सी है आपका नॉट ओपन द डोर, या दरवाज़ा ही नहीं खोलोगे. तो यू विल हैव टू पिप आउट फ्रॉम द विंडो टू कन्फर्म दैट वॉट एवर यू नो द पर्सन और नॉट. और अगर आप उसको जानते हो तो ऑब्वियसली बात है दरवाज़ा खोलोगे, नहीं जानते हो तो नहीं खोलोगे. एंड at that case you are safe in that house. Moving ahead with another question, and that is your question number 28th question of the session here. You are living in a college hostel. आप college hostel में रह रहे हो. The dal served to you in the mess has lots of stone. और जो दाल आपके mess में serve की जा रही है उसमें बहुत सारे पत्थर है, stones हैं. What you will do? आप क्या करोगे. ऑप्शन ए है leave eating the dal altogether. आप दाल खाना ही छोड़ दोगे. बी ऑप्शन है ब्रिंग द मैटर टू द नोटिस ऑफ मैस इंचार्ज. आप ये मैटर जो है वो मैस इंचार्ज के सामने ला के रखोगे. या स्पीक टू द कुक अबाउट चेंजिंग द दाल. और या फिर आप कुक से ही बोलोगे कि भाई दाल ही चेंज कर दो. तो दाल चेंज कर दो या दाल खाना छोड़ दो, तो ये तो कोई ऑप्शन ही नहीं होता. इस मैटर को आप मैस इंचार्ज के सामने ला के रखोगे तो दैट विल बी शायद इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट हो और उससे आपको दाल भी अच्छी मिले, हेल्दी एज वेल एज टेस्टी.
Now 29th question of the session is, while traveling in a town, जब आप travel कर रहे हो town में, sorry train में, you notice a man from a coach, आप एक coach में एक man को notice करते हो, behind yours fall off the train, what you will do? तो that jump off the train to assist the following man, आप उसको follow करने के लिए और jump कर दोगे train से? तो भाई नहीं. Shout at the falling man, asking him to get up quickly and train. तो बेसिकली ये हो नहीं सकता, चलती हुई ट्रेन से वो कूदेंगे. C is pull the alarm chain so that the train may stop and the man may be helped. और आप अलार्म चेन को पुल करोगे so that कि ट्रेन स्टॉप हो और आप उसको बचा सके, उसको हेल्प कर सके. that person you will be helping it out. And for that sake, if I'm talking about, so yes, of course the option C will be the right answer, that pull the alarm chain so that the train may stop and the man may be helped. So here will option C will be the right answer for this question, and that will be the 29th and as well as the last question for this session. As you know that we had completed the situation or reaction test whole series here. We are in talking about this, so we'll move and we'll complete the next topic. We'll start with the next topic, that is your verification of the truth of the statement. As I told you, we had started in the starting of this reasoning, I had told you about कि reasoning में हमने already reasoning जो है वो दो parts में divided है. पहला आपका है वर्बल रीजनिंग और दूसरा है नॉन वर्बल रीजनिंग. वर्बल रीजनिंग में भी दो पार्ट्स में डिवाइडेड है. द फर्स्ट विल बी योर दैट इज योर जनरल मेंटल एबिलिटी एंड द लॉजिक रीजनिंग. जनरल मेंटल एबिलिटी की केस में बात करते तो वी हैड कवर अप द एनालॉजी, क्लासिफिकेशन, सीरीज कंप्लीशन, कोडिंग, डिकोडिंग, ब्लड रिलेशन, एज वेल एज sequential output tracing. Then we had done your direction sense test, logical Venn diagram, alphabet test, and the numbers ranking at the time sequence test, and as well as mathematical operations. And we had done logical sequence of words, and then after that we had done your arithmetic reasoning, inserting the missing character, data sufficiency, decision making, and we had done assertions and reasons, situation reaction test, as well as in this class we had done your situation reaction test as well. That's the 19th topic of the session of reasoning in general mental ability. And then after that we'll start with verification of the truth of the statement, and then we'll complete that. And we had completed the 20th topic in general mental ability, and then start with the section 2 of verbal reasoning, that is logic reasoning, जिसमें हम logic, statement, argument, statement, assumption, statement, course of action, statement, conclusion, deriving conclusion from the passages, theme detection, question statement, miscellaneous logical puzzles जो कि हम discuss करेंगे. विद रिगार्ड ऑफ दैट नॉन वर्बल रीजनिंग, जो कि पार्ट 2 है आपका रीजनिंग का, नॉन वर्बल रीजनिंग में भी हम डिस्कस करेंगे, जिसमें बहुत सारे टॉपिक्स हमें डिस्कस करने हैं, जैसा कि आपका सीरीज़ है, एनालॉजी है, दैट इज क्लासिफिकेशन, एनालिटिकल रीजनिंग, मिरर इमेज, वाटर इमेज, एम्बेडेड फिगर्स, कंप्लीशंस ऑफ इनकम्प्लीट पैटर्न, फिगर मैट्रिक्स, पेपर फोल्डिंग, पेपर कटिंग, डेटा रूल डिटेक्शंस, grouping of identical figures, cubes and dice, dot situation, constructions of squares and triangles, figure formations and analysis, and then we'll discuss the practice question paper, and that is also an important one here. Okay, so for that sake it's a huge request कि अगर आप हमारे चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हो या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, इट्स अ ह्यूज रिक्वेस्ट कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, सो दैट हम जो भी वीडियोस डाले वो आपके पास सबसे पहले पहुँचे. एंड सेकेंडली, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो. So please like, share and subscribe our channel. Thank you. Hope you enjoy this video. If you like this video, please give a thumbs up and give a suggestion on a comment box. Please like, share and subscribe our channel. Thank you.